महादेव शंकर सिंह ईस्टर्न रेलवे मेंस यूनियन का सदस्य जमालपुर रेल कारखाना शाखा सभी को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस की बहुत बहुत शुभकामना, बधाई। विश्व के मजदूर एक हो, विश्व के मजदूर एक हो। सुबह सुबह हमारी रैली की तैयारी है। आज पूरा दिन भर कार्यक्रम है मजदूरों का, क्यों ना हो, मजदूरों का पर्व है जो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस की बहुत बहुत शुभकामना। सभी साथी आ जुड़ रहे हैं। हैप्पी मजदूर डे। लाल सलाम।